हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय टूडेज वीडियो। आप सभी का स्वागत करता हूं मैं आज की वीडियो में। आज मैं आप सभी के लेकर आ चुका हूं यूजेस ऑफ फार्म एनिमल्स के ऊपर ये 10 लाइंस का ऐसे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कर दीजिए, साथ में कर दीजिए इस वीडियो को लाइक। उस बेल आइकन को भी आप सभी दबा देना ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। फार्म एनिमल्स आर काउज, sheep, goat, buffalo, hens, etc. They are raised for their milk, wool, eggs, etc. They provide foods like meat, milk, egg, and chicken, etc. We get wool from sheep and yak. Dogs are used for security and protection. Animal dropping of poultry and cow dung are good organic manure. Some animals used for transport, plowing and work. Cattle dung is selected for making biogas. Donkeys and mules are carrying heavy loads. Farm animals play important role फॉर लिवलीहुड। फ्रेंड्स, आज की वीडियो की इतना ही। मैं आप सभी को मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को पूर्ण देखने के लिए थैंक्स।